हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंटी हाइड्रोलिक। आज हम आप सबको दिखाने जा रहे हैं सर होस पाइप के बारे में। ये है 516 का पाइप R2। ये वाला 516 R2 का है। अभी हम आपको दिखा रहे हैं, कहीं लिखा होगा ये 516 R2, ठीक है ना। 80 R2 हो गया R2। अब इसी को R1 में दिखा रहा हूँ 516 का। ये R1 का है 516। देखो, अब हम आपको 2 सूत का दिखा रहे हैं, जिसको बोलते हैं 14R1। 14R1 ये पाइप है। देखो, कहीं लिखा होगा, आपको दिखा रहे हैं। ये लिखा है R114। अब दिखाते हैं 14R2 का पाइप। ये R1 का लो प्रेशर रहता है और R2 का हाई प्रेशर रहता है। ये R2 का पाइप है। इसमें लिखा है ये R214। अब 3 सूत का पाइप दिखा रहे हैं R1 का। ये 3 सूत का पाइप है। ये लिखा हुआ है R138। ये इसे ही 3 सूत वाला R2 में है। कहाँ गया? ये 3 सूत R2 में है। आपको दिखाते हैं अभी। इसमें भी लिखा है ये R238। R238 300 बार PSI का है। 4800 PSI का है और 330 बार का है। अब आधा इंच में आ जाइए। आधा इंची R1 ये है। आधा इंच R1 है। ये कहीं लिखा है ये R1 आधा इंची ये लिखा हुआ आधा इंची R1 ये लिखा है। ये R2 आधा इंची में आपको दिखा रहे हैं। ये लिखा हुआ है R2 आधा इंची पाइप। अब आ जाइए पौना इंची का पाइप R1 का ये है। R1 का ये पाइप है। इसमें लिखा हुआ कहीं ये लिखा हुआ है ये है R1 पौना इंची। R1 पौना इंची 105 बार का है। ये साइज के है। पौना इंची R2 में आ जाइए। पौना इंची R2 का ये पाइप है। ये हाई प्रेशर होता है। R2 का जितना पाइप है हाई प्रेशर और R1 में लो प्रेशर होता है। R2 पौना इंची।
जाइए, आपको 1 इंची का दिखाता हूँ। ये 1 इंची R1 का है, ये लिखा हुआ है 1 इंची, ये R1 लिखा हुआ है। ये R2 का दिखाते हैं 1 इंची का, 1 इंची R2 है ये। 1 इंची R2। ये 1 इंची R2 का पाइप है। अब आपको 1.25 इंची दिखाते, 1.25 इंची R1 में, 1.25 इंची R1 का ये पाइप है। देख, ये R1 1.25 इंची। अब आपको 1.25 इंची R2 को दिखाते हैं। ये है पाइप, 1.25 इंची R2 का है। ये देखो R2 1.25 इंची। अब 1.5 इंची का दिखाते हैं आपको, 1.5 इंची R2 का पाइप। देखिए 1.5 इंची का, 1.5 इंची। इसमें उल्टा लिखा हुआ है, देखो वाल उल्टा है, देखो R2 80 1.5 इंची, 1.5 इंची है ना। अब आपको R1 में दिखाता है 1.5 इंची का, 1.5 इंची R1 का। ये 1.5 इंची R1 का है। और 2 इंची का पाइप मिल जाएगा आपको R1 2 इंची, 2 इंची R1 का। आपको कंपनी क्लेटफ्लेक्स का मिल जाएगा और यूनिफ्लेक्स का मिल जाएगा, 2 कंपनी के ब्रांडों का मिल जाएगा। अब यहीं पर अपनी वीडियो समाप्त करता हूँ। थैंक यू।